Yes, very good morning to all of you. So welcome to maths class. Hope you are excited for today's lecture. As excited hote bhi ho class ke liye ki bas aise formalities hoti hain ki on karke baith ke on karke baith ke chaliye bas pata hai mujhe aapki kitni excitement hai theek hai na yes chaliye anyhow so let me tell you yesterday the board has released sample paper. So according to that sample paper, assertion reasoning questions, they are not there, right? So we are not going with these kind of questions in coming exam. So you can take a sigh of relief because assertion reasoning case study will be there. Assertion reasoning questions are not there. So accordingly, you will see, right? Chaliye. So anyhow, yesterday's test. Let us firstly discuss about yesterday's test because so many students they were sending me the messages about the questions, different questions. So let me discuss. नहीं डिलीट ही कर दिए बोर्ड में मतलब जो सैंपल पेपर आए हैं उसमें है ही नहीं किसी भी सैंपल किसी सब्जेक्ट के सैंपल पेपर में assertion reasoning के क्वेश्चन जो है वो मैंशन भी नहीं तो हाउ वी कैन टेक इट द बोर्ड सैंपल पेपर इज सेइंग दैट इट इज नॉट देयर देन हाउ वी कैन टेक राइट So, first question was cos x is equal to 2 by 3. What is tan x? X को हमने acute angle ले लिया, right? And one right angle triangle we have to take. Cos x means base over hypotenuse. तो हमने 2 को बेस पे लिख दिया और हाइपरटेन्यूज पे 3 को लिख दिया एंड अकॉर्डिंग टू पाइथागोरस थ्योरम दिस विल बी परपेंडिकुलर दिस इज स्क्वायर रूट ऑफ 3 स्क्वायर माइनस 2 स्क्वायर 9 माइनस 4 दैट इज स्क्वायर रूट ऑफ 5 दिस इज द स्क्वायर रूट ऑफ 5 राइट सो वी वांट टू फाइंड tan x इज इक्वल टू रूट 5 ओवर 2 That is perpendicular over base. So for this question, I think option B was right. Root 5/2. Second question was just the value. Putting the value of sine 30 cos 60. I am not going to discuss. I think the answer was 1 minus root 3. Second question का answer 1 minus root 3 था. ये वाला question था. Sine 30 plus cos 30. माइनस साइन 60 प्लस कॉस 60 तो यहाँ पे आपको पता है साइन 30 इज 1/2 सिमिलरली कॉस 30 1/2 साइन 60 √3/2 एंड कॉस 60 √3/2 राइट सो 1/2 हाफ प्लस हाफ 1 √3/2 टू टाइम्स √3/2 2 get cancelled, so you are having 1 minus root 3. That means you should go with the option number C. C option. 1/2 half में half plus किया 1/4 होता है. आधा plus आधा एक. देखो छोटे-छोटे tricks लगाओगे. एक minute. मैंने फिर स्टेटमेंट गलत लिखी यहाँ पे कॉस 60 यहाँ पे कॉस 30 चलिए थर्ड क्वेश्चन टू डाइस आर थ्रोन साइमल्टेनियसली व्हाट इज द प्रोबेबिलिटी ऑफ गेटिंग द सम टू बी 9 सारा सैंपल स्पेस लिखने की जरूरत नहीं होती 1 से लेके 6 तक में सम मैक्सिमम सम 7 है कोई भी नहीं आएगा 2 से 2 वाली लाइन में मैक्सिमम सम 8 है उसमें भी नहीं कोई आएगा 3 वाली लाइन में मैक्सिमम सम 9 है तो दिस इज 3 6 एंड ऑब्वियसली 6 3 एज वेल 4 वाली लाइन में मैक्सिमम सम 9 मैक्सिमम सम 10 है तो इसमें भी मिल जाएगा 4 5 एंड देन 5 4 6 वाली लाइन का पहले ही कवर हो गया 5 वाली लाइन का भी पहले ही कवर हो गया ठीक है तो फेवरेबल केसेस वी आर हैविंग 4 And the total cases were 36, so the probability is 1/9.
and the option C is correct one. Right? Then we start with question number 4, probability. A bag contains 5 red balls. Number of red balls, it was 5. It is 5. And some blue balls. Blue balls ka number nahi hame pata. Let us take it to be X. Probability of drawing blue ball. Blue ball ki probability. Sabse pehle to total balls nikalo. Total balls is 5 plus X. Blue ball ki probability X over 5 plus X. And red ball ki probability 5 over 5 plus X. Probability of drawing blue ball is double that of drawing the red ball. Blue ball ko draw karne ki probability red ball se double hai. 5 plus X, 5 plus get cancelled. X is equal to 10. What is the total number of balls in the bag? 10. And total. Achha, question tha, then what is the number of the blue bags? Blue balls. So blue balls ka number kitna ho gaya? 10. So you should go with the option number B. Next question was, question number 5. Parts are mixed from 2 to 101. So we want to find the probability of getting a perfect square number. Actually, yahan pe 1 ki thodi chakkar pad raha tha na. Ya to 1. Haan, ek minute, dekhte hain. 2 wali line mein 4. Ek minute, dekhte hain. Just a minute, wait. Dekhte hain, bachche dekh lete hain. 9, 16, 25, 36, 49, 64, 81. यही है ना perfect square number. 100 भी आएगा सॉरी. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9. 9 over 2 से 101 तक कितने numbers हैं? 100 होंगे, so 9 by 100, so you should go with option A. बच्चे कह रहे थे option ही नहीं है ये. अच्छा option मतलब marking में गलत ले रहा था, कोई बात नहीं, I will give you one grace mark for this. ठीक है, अगर आपके 19 होंगे तो आपको 20 दिए जाएंगे. कैसे? उनकी फिर अब किस्मत है. चलो बैठे, ठीक. हम ना तो अपनी किस्मत, हाँ जी राघव, ना तो हम अपनी किस्मत बदल सकते हैं, ना ही किसी की किस्मत से लड़ सकते हैं, है ना. वही आप अपने हाथ में सिर्फ कर्म करना है. यस, क्वेश्चन नंबर 6. सिक्स्थ क्वेश्चन, बेटे क्वाइट. Graphically, the pair of equations 7x minus y, I take 5 to, on this side, and 21x minus 3y minus 10 represent what kind of lines? So A1 over A2 is this, B1 over B2, this becomes 1 by 3. B1 over B2 is again 1 by 3. And C1 over C2 is 1 by 2. A1 over A2 is equal to B1 over B2, not equal to C1 over C2. इसका मतलब कोई solution नहीं है. और जब कोई solution नहीं है तो कैसी lines है? Parallel lines. Parallel lines, and you will go with option B. Question number 7. Sine A plus sine square A is equal to 1. Then what is the value of cos square A plus cos raised to 4? ये अब देखो, एक तरह से हमें जो इसकी वैल्यू दी हुई है, हमें ये वाला एक्सप्रेशन अगर हम साइन के टर्म में लिखते हैं तभी हमारे पास वैल्यू आएगी. पहले तो फर्स्ट एक्सप्रेशन में से हम देखें कि हम कॉस की वैल्यू इन टर्म्स ऑफ साइन निकाल सकते हैं. साइन ए
is equal to 1 minus cos square a, sorry 1 minus sin square a. A sin square a ko main idhar le aayi. And what is 1 minus sin square a? Identity ke accordingly it is cos square a. So we find cos in terms of sin. क्योंकि वैल्यू अगर न्यूमेरिकल साइन एक्सप्रेशन में गिवन है तो हमें साइन में सारा कुछ चेंज करना पड़ेगा बिकॉज ऑप्शंस आर नॉट विद द ट्रिग्नोमेट्रिक एक्सप्रेशंस दे आर इन द न्यूमेरिकल वैल्यूज राइट. सो ये cos स्क्वायर a इसकी वैल्यू हो गई साइन a. cos रेज टू 4a को वी कैन राइट cos स्क्वायर a का स्क्वायर. ठीक है तो व्हाट इज cos स्क्वायर a कितनी क्या वैल्यू है इसकी साइन a उसका स्क्वायर. So sin a plus sin square a देख लो एक बार ध्यान से. मैंने cos को बड़ी चलाकी से sin में चेंज कर दिया. सेम एक्सप्रेशन आ गया जिसकी वैल्यू हमें किसके इक्वल गिवन है. सो यू शुड गो विद द ऑप्शन नंबर a. देन नेक्स्ट इज for what value of k, for what value of k the equations 2x plus 3y plus 10 equal to 0 and 3x plus ky plus 15 equal to 0 represent coincident lines. So, हमें कॉन्सिडेंट लाइन की कंडीशन विनीत रूप बताएगी. विनीत रूप व्हाट इज द कंडीशन फॉर टू लाइंस टू बी कॉन्सिडेंट. एक कॉन्सिडेंट लाइंस कैसी होती हैं दो विच आर फॉलिंग ऑन ईच अदर एंड व्हेन द लाइंस आर फॉलिंग ऑन ईच अदर दैट मींस हाउ मेनी सॉल्यूशन दे आर फॉलिंग ऑन ईच अदर. You are intersecting at every point. Infinite many solution. तो क्या condition होती है infinitely many solution की? A1 over A2, B1 over B2, C1 over C2 लिखने की भी जरूरत नहीं है. So आपके पास आ जाएगा k is equal to 9/2. So you should go with the option. Option C, 9/2. बैठ जाइए. नेक्स्ट ग्राफ ऑफ y इज इक्वल टू 4x. अब देखो दिस इज अ लीनियर इक्वेशन इन टू वेरिएबल्स. ठीक है इतना तो करा दिया इसको दोबारा कर लेंगे. लिसन इसमें चार कंडीशंस दी हुई है उसने. पैरेलल टू एक्स एक्सिस, पैरेलल टू वाई एक्सिस, परपेंडिकुलर टू वाई एक्सिस पासिंग थ्रू द ओरिजिन. देखो आपने नाइन्थ में पैरेलल टू एक्स एक्सिस वाली लाइन करी थी. That is y equal to some constant. आपने parallel to x-axis वाली line करी थी. x-axis के parallel y equal to some constant. y-axis के parallel x is equal to some constant. Perpendicular to y-axis graph will tell. But आप हमेशा याद रखना कोई ऐसी equation x and y में जिसमें constant नहीं है. जैसे ये है इसमें कांस्टेंट नहीं है ना. जैसे कि प्लस टू प्लस थ्री प्लस फोर ऐसा कुछ नहीं है. बोथ आर कोफिशिएंट्स आर एसोसिएटेड विद वेरिएबल्स. फोर जो है वो वेरिएबल के साथ एसोसिएटेड है एंड इवन वन जो है वो भी वेरिएबल वाई के साथ एसोसिएटेड है. इक्वेशन ऑफ ए लाइन विच डू नॉट कंटेन एनी ऑफ द कॉन्स्टेंट दैट विल ऑलवेज पास थ्रू द ओरिजिन. आप पुट करके देख लो एक्स को जीरो वाई को जीरो बोथ द साइड्स विल बी इक्वल. दैट मीन जीरो जीरो इज इट्स सॉल्यूशन and every line must pass through its solution. So 0 0 में से ये line जो है वो pass करेगी. So your D option should be the correct one. Then next
Then question number 11 to 15, they were assertion reasoning question, and now to they are don't know kab aaye aur kab chale gaye, pata hi nahi chala. Life is all uncertain na, very uncertain. बेटे सैंपल पेपर्स आ गए हैं बोर्ड के, उसमें की assertion reasoning नहीं दिया होगा तो कंफाउंड ही हो गया. केशव रिकी सही, कल को हम बोर्ड का पेपर देने जाए वहां भी होंगे तो आपको करवाए हुए हैं, आप कर सकते हो तब. assertion reasoning is not demanding the extra practice. Assertion reasoning is just demanding that you should study the chapter conceptually. है ना? Yes, quite Dilpreet. चलो फिर केस स्टडी के क्वेश्चन डिस्कस करते हैं इसके. Two shifts, they were standing like this, forming the right angle triangles, having the one edge as common, PQ. We are given the distance QR to be 2, QS to be 3, and distance PQ to be 5. Ye given hai, and different trigonometric ratios are associated with the question whose values are to be found out. So first of all, you should find these perpendiculars, these hypotenuses, by using Pythagoras theorem. This is 25 plus 9. This is root 32. 90 degree 5 hai. Angle ka naam 5 kaise ho sakta? Then it is 25 plus 4, square root of 20. ये जब बन गया ना तब आपने जो भी मैं देख रही थी कि क्वेश्चंस थोड़े ऐसे थे केस स्टडी के कि अगर आपने गलत है नहीं मैंने तो सॉल्व किए सेकंड किया फोर्थ आना आंसर. हाँ मैं कर लिया सर. हाँ जी बेटे वेट, इस क्वेश्चन में एक ही प्रॉब्लम थी कि एस एंड आर की जगह पे अगर एस और एस की जगह पे अगर आपने आर कर दिया तो नेचुरली आपका ऑप्शन जो है वो गलत हो जाएगा. ये बहुत ध्यान देने वाली बात थी. जैसे कि फर्स्ट पार्ट में ही इज आस्किंग अबाउट सीकेंट एस. हाँ जी दिलप्रीत, सीकेंट किसका रेसिप्रोकल होता है? एक कॉस का. कॉस का फॉर्मूला क्या होता है? हंसने की कोई जरूरत नहीं है बेटे अपना. सिमरप्रीत, व्हाट इज द फॉर्मूला फॉर सीकेंट एस? दूसरा जो रेशो में होता है वन अपॉन कॉस, और फिर फॉर्मूला बोलो हाइपोटेन्यूज बेस एंड परपेंडिकुलर के टर्म में. कॉस का रेसिप्रोकल होता है सीकेंट. कॉस होता है बेस ओवर हाइपोटेन्यूज, तो सीकेंट क्या आएगा? हाइपोटेन्यूज. अब एस जो है वो इस ट्रायंगल में है, सो यू विल फाइंड द वैल्यू इन दिस ट्रायंगल. ठीक है, सीकेंट एस एस, तो ये बना आपका बेस, ये बना हाइपोटेन्यूज. सो योर आंसर शुड बी रूट 3 बाय रूट 34 एंड यू शुड गो विद ऑप्शन डी. एनीथिंग टू लाफ अबाउट बोथ ऑफ यू? यस बेटे. नेक्स्ट इज find the value of cosecant r. So cosecant property kiska reciprocal hai? Cosecant secant ka. Jo c se shuru hota hai wo s wale ka reciprocal hai. Sin ka. Sin ka formula kya hota hai? To cosecant kya kya ho jayega? Hypotenuse by perpendicular. And now you have to observe in this triangle. This is R. So ये बना base, ये बना hypotenuse और ये बना perpendicular.
we are having perpendicular over hypotenuse, that is 5 by root 29. And where chahiye bete? You should go with the D option, 5 by root 29. Then it was tan s plus cot r. Tan s plus cot r. Now we want to find the value of tan s plus cot r. देखो जरा ध्यान से. जब हम tan s की बात करते हैं तो हम इस ट्रायंगल में देखते हैं. Tan s means perpendicular over base. That means 5/3. Cot r. अब इस ट्रायंगल में आ जाओ. Cot tan का रेसिप्रोकल है. Base over perpendicular. That means 2/5. Taking the LCM, 31/15, and you should go with again D option. इसका ठीक है क्या? बी क्या हुआ है? चलो अभी राघव कह रहा है कि जो क्वेश्चन है वो बी ऑप्शन शो कर रहा था, तो दो ग्रेस हो गए आपके फिर. नेक्स्ट बातें बंद. कोई ध्यान देने की जरूरत नहीं है पढ़ाई की तरफ. साइन स्क्वायर एस माइनस कॉस स्क्वायर आर. साइन स्क्वायर एस माइनस कॉस स्क्वायर आर. तो यहां पे आपने पहले साइन एस निकालना है इसमें से. परपेंडिकुलर ओवर हाइपोटेन्यूस, उसका क्या स्क्वायर माइनस कॉस 2/√29. दैट मींस बेस ओवर हाइपोटेन्यूस, इसका स्क्वायर. This will be 25/34, 4/29. Square इसको मिला root cancel हो गया. इसको मिला 4 बन गया, इसको मिला root cancel हो गया. I think 986 was the LCM है ना? आपका LCM आएगा. ये 29 पे cancel होगा. वैसे एक चीज मैं बताऊं, जब आपका LCM ही 986 आ गया तो कैलकुलेशन करने की जरूरत ही नहीं है, क्योंकि अगर डी ऑप्शन ही था जिसमें डिनोमिनेटर क्या है 986, तो भी ऑप्शन डी. व्हाई टू डू द कैलकुलेशन सर? ठीक है दिलप्रीत सिंह. हाँ ये क्या कैलकुलेशन की नहीं थी, ऐसे ठीक कर गया था. अच्छा मैंने कहा शायद सारे ऐसे किए. बता दे अगर सारे ऐसे किए हैं. Similarly, you can do the last one. So this is all about with yesterday's test. अब बेटे मैं एक चीज आपको बता दूं, कुछ डरने की जरूरत नहीं है. आपने देखा टेस्ट में क्वेश्चन जो थे ऑल आर कॉन्सेप्चुअल, मतलब फ्रेम किए हुए हैं क्वेश्चन. ऐसे ही क्वेश्चन आपको पेपर में आने, चाहे बोर्ड का पेपर हो चाहे कोई पेपर हो. ठीक है, सो यू जस्ट हैव अ ग्रिप ओवर द कॉन्सेप्ट ऑफ एनसीईआरटी एंड ईच एंड एवरी वर्ड ऑफ एनसीईआरटी शुड बी इन योर माइंड. ओनली देन यू विल बी एबल टू क्रैक 40 out of 40. आप एक्स्ट्रा बुक्स करते जाओ एनसीईआरटी को निग्लेक्ट करके, तो आप लोगों का फिर जो है वो उस लेवल तक नहीं आप पहुंच पाओगे. ठीक है, तो ये चीजें याद रखनी. चलिए नाउ लेट अस कंटिन्यू विद द ट्रिग्नोमेट्री दैट वी वर डूइंग यस्टरडे. सो नाउ आई वुड लाइक टू टेक द लास्ट एक्सरसाइज इन विच द एप्लीकेशन ऑफ ट्रिग्नोमेट्रिक आइडेंटिटीज is there. What is identity? Identity is that expression which is not only true for one or two values, but it is true for all the values. जैसे कि हम कभी करते होते थे a plus b whole square is equal to a square plus b square plus 4.
This is known as identity. Why it is known as identity? You take any values of a and b, the both sides will be equal for those values of a and b. Dono sides a and b ki values ke liye kya aayengi? Equal hai. कोई भी वैल्यू ले लो आपके पास दोनों इक्वल है. इसी तरह से ट्रिग्नोमेट्रिक आइडेंटिटी का क्या मतलब है कि cos square theta plus sin square theta अगर 1 है तो सारे acute angles from 0 to 90 degree this result will be true. ठीक है, that's why it is called identity. Similarly, if we are having secant square theta minus tan square theta, this is equal to 1. Then secant square theta minus plus कौन बोल रहा है? सिर्फ साइन और कॉस वाली आइडेंटिटी में प्लस आना है, secant tan की आइडेंटिटी में भी माइनस एंड cot को secant की आइडेंटिटी में भी माइनस. साइन का रिलेशन कॉस से, secant का tan से एंड को secant का cot से. रिलेशन इनके स्क्वेयर्स में, साइन और कॉस के स्क्वेयर्स में प्लस का रिलेशन, सेकेंड और टेन के स्क्वायर्स में माइनस का, एंड को सेकेंड एंड कॉट के रिलेशन में भी माइनस का, एंड आंसर विल रिमेन 1. ठीक है, चलिए ये है हमारा नेक्स्ट. अब देखो इसमें जो थर्ड क्वेश्चन है दैट इज ट्रूली बेस्ड ऑन यू कैन से कॉम्प्लीमेंट्री एंगल्स इन्वॉल्व हो रहे हैं इसमें, तो ये तो अब आने से रहा. So I would like to take some parts of fifth question. So let us take fifth question, second part. Isko khatam karke we will start with polynomials, and after that we will do questions from the sample papers, different sample. Cos a over 1 plus sin a over cos a, we need to prove that this is 2 secant a. जब कभी भी cos sin को हमें चेंज करना है या cos sin की टर्म्स में क्वेश्चन दिया हुआ है और हमें किसी आंसर तक पहुंचना है, then the only thing that can help us is identity of cos and sin and the you can say common calculations. क्योंकि cos और sin को हम किसी तरह से भी किसी और में चेंज कर ही नहीं सकते. So common calculations, जैसे आपने सिक्स सेवेंथ में फ्रैक्शंस में करनी सीखी थी, सेम वे यू विल डू इन द ट्रिग्नोमेट्री. यू टेक द यू नो व्हेन द क्वेश्चन इज लाइक दिस, जैसे यही क्वेश्चन है आपके सामने, दो फ्रैक्शंस हैं, दीज बोथ आर प्राइम नंबर्स, दे डोंट हैव एनी फैक्टर इन कॉमन. द टीचर्स यूज टू टेल यू दैट एलसीएम विल बी देयर प्रोडक्ट, इनकी प्रोडक्ट ही एलसीएम हो जाती थी. इसी तरह से वन प्लस साइन ए और कॉस ए में कुछ कॉमन नहीं है. अगर एक तरह से हम अपनी लैंग्वेज में कहें तो हमें ये प्राइम लग रहे हैं, इनमें कुछ कॉमन नहीं है. और जब कुछ कॉमन नहीं है तो नंबर्स की प्रोडक्ट ही क्या बन जाती होती है? एलसीएम. प्रोडक्ट ऑफ द नंबर्स इट बिकम्स द एलसीएम. अब एलसीएम का रूल होता है कि जो आंसर आया उसको नीचे वाले के साथ डिनोमिनेटर के साथ डिवाइड करते हैं. जब आप इस पूरे को इस डिनोमिनेटर के साथ डिवाइड करोगे, वन प्लस साइन ए, वन प्लस साइन ए खत्म हो जाएगा, बचेगा क्या? कॉस ए. जो आंसर आता है डिवाइड करने के बाद उसको न्यूमिरेटर से क्या करते होते थे? मल्टीप्लाई. सो दिस कॉस ए विल मल्टीप्लाई बाय कॉस ए विल बिकम कॉस स्क्वायर ए प्लस का साइन. नाउ दिस इज गोइंग टू बी डिवाइडेड बाय दिस कॉस ए खत्म, वन प्लस साइन ए बचा. दिस वन प्लस साइन ए विल गेट मल्टीप्लाई बाय वन प्लस साइन ए इन द न्यूमिरेटर. वन प्लस साइन ए इंटू वन प्लस साइन ए इज इक्वल टू वन प्लस साइन ए होल स्क्वायर. वैसे ही जैसे हमने कभी किया था x इंटू एक्स इज इक्वल टू एक्स स्क्वायर, वैसे ही 1 प्लस साइन ए इंटू 1 प्लस साइन ए इज इक्वल टू 1 प्लस साइन ए होल स्क्वायर. मल्टीप्लाई करते टाइम जब बेसिस सेम है पार्ट्स कहते हैं एडिट. अब बस इसको सॉल्व करेंगे. अब देखो जो भी आपने एलजेब्रिक आइडेंटिटीज की हैं वो ट्रिग्नोमेट्री की के क्वेश्चंस में आपकी यूज होंगी. दिस इज कॉस स्क्वायर ए एंड दिस इज ए प्लस बी होल स्क्वायर. ए स्क्वायर प्लस बी स्क्वायर 2 into A into B. I opened it with you by using the identity over 1 plus sin A into cos. Sin square A and cos square A जहाँ इकट्ठे बैठे हैं उनका सम किसके इक्वल हो जाएगा? 1 के. 1.
plus 1 as it is and plus 2 sin ab as it is. Niche 1 plus sin a into cos a. 1 plus 1 will become 2. 2 plus 2 sin a over 1 plus sin a into cos a. सॉरी आपकी जर्नल कैलकुलेशन पे बेस्ड है, अब कुछ भी नहीं है इसमें. टू कॉमन लिया, अंदर बचा वन प्लस साइन एंड इन द डिनोमिनेटर वन प्लस साइन ए इनटू कॉस ए. वन प्लस साइन ए, वन प्लस साइन ए गेट कैंसिल. इससे ज्यादा और कैलकुलेशन आप इसकी कर ही नहीं सकते. आपके पास जो रिजल्ट बना दैट इज टू ओवर कॉस ए. मुझे चाहिए टू सिकेंड ए, टू मेरे पास है, कॉस ए का रेसिप्रोकल सिकेंड. 1 by cos A easily written as, can easily be written as, this is the right hand side. Turn over the page. Let us do its third part also. Tan cot. Tan theta. Over 1 minus cot theta. Cot theta. Over 1 minus tan theta. This is to be proved. This is to be proved to be equal to 1 plus secant theta into cosecant. कभी भी tan cot का क्वेश्चन आ जाए, कुछ समझ ना आए, उसको sin cos में चेंज करो. This is sin theta upon cos theta. We'll continue tomorrow. Well has gone. 4-5 questions aur karenge and then we will start with